एटीएम से पैसे निकालती ही है कि इसका कार्ड अटक जाता है। तभी लाइन में लगी ये लड़की आकर कहती है कि मैडम आपको कितना टाइम लगेगा, मैं लेट हो रही हूँ। लेकिन जैसे ही ये लड़की बताती है कि मेरा कार्ड अटक गया है, इतने में यह लड़की तुरंत कहती है, अरे मैडम इस एटीएम का रोज का है यह, आप उस टोल फ्री नंबर में कॉल कर लीजिए, वह लोग आ जाएंगे। तब यह मैडम इस नंबर पर कॉल करके अपनी लोकेशन बताती है, जिससे कुछ ही देर में यह दो लड़के पहुंचते हैं और इस कार्ड के बदले इसे डुप्लीकेट कार्ड देकर भेज देते हैं। अब अगले दिन इसे एक मैसेज आता है कि इनके खाते से सारे पैसे उड़ चुके हैं। लेकिन आगे जो इस लड़की के साथ हुआ उसे देखने से पहले आप पैसा और फैमिली में किसे चुनोगे हमें कमेंट में जरूर बताना, और प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब कर लेना। दरअसल ये सभी लोग एक साथ मिले हुए होते हैं और सभी लोग मिलकर ऐसे ही लोगों के साथ धोखा करते हैं, इसलिए दोस्तों ऐसे लोगों से आप भी हमेशा सतर्क रहें।